This is grade 3. How are you, class? How are you feeling at home? Busy? Happy or lazy? Okay, get up early in the morning as a few people used to get up when you were going to school. Fine. So today, when you see over here, you will see a number of books, colorful books are here. Fine. So what comes to your mind? What we are going to do today? Yes, definitely. Today we are going to read this story. Fine. See, the title of this story is Wise Owl's Story. This is a picture of the owl. Wise means a person who is prudent, जो बहुत ज़हीन होता है उसको कहते हैं, ठीक है ना? Now before I go towards the poem, before I go towards this reading, fine. See, the date. Today's date is 30/11/2020, and this is Monday. Fine. Before going towards the reading of this story, I would like to share some of the reading tips. You see, everybody likes to read, I guess. Fine. But you know, the reading material should attract you. When you see colorful books, you want to read them, you want to know what is inside them. So there are some rules and regulations for the reading tips. Once you start to read anything, you should know how to read that. Fine. So while you are reading, read in a silent room. Fine. The rooms should be silent. There should not be any noise there. Turn off your television, switch off your computer games, whatever there is, any if there is anything beside you that makes any noise, just remove that thing. Okay, na? उस जगह से हट जाए जहाँ पे शोर हो रहा है, बिकॉज द योर माइंड विल बी डिस्ट्रैक्टेड. देन रीडिंग शुड बी अ पार्ट ऑफ योर रूटीन डेली. यू शुड मेक इट अ हैबिट कि जब आप बेड टाइम में जाते हैं, लाइक सोने के लिए जाते हैं, शुड हैव अ स्मॉल बुक इन योर हैंड. ठीक है ना? सो एवरीथिंग इज सेफ देन इन योर माइंड. नाउ लेट्स गो फॉर द सिंबल्स. फाइन. समटाइम्स व्हाट हैपन व्हेन अ फुल स्टॉप, व्हेन यू आर गोइंग टू रीड एनीथिंग एंड अ फुल स्टॉप कम्स, दिस इज द साइन ऑफ द फुल स्टॉप. फाइन. What you have to do, you have to give a pause of at least 3 seconds. 3 seconds के लिए दिल में count करना है, तो फिर वहाँ पर आपको रुकना होगा. When a comma, this is a comma, comes, give a pause of 1 second, 1 second के लिए आपने रुकना है. ठीक है? Now read the dialogues in a clear tone, according to the character's mood. अगर कोई भी inverted commas आता है, ठीक है, this is the sign of inverted commas. So suppose that is a dialogue, वो dialogue होगा, तो उसको according to the character of the mood, like जो भी उसका mood है, angry है, happy है, excited है, you have to read in that tone. उस लिहाज से पता चलना चाहिए. ठीक है? When an exclamation mark comes, this is the sign of exclamation mark. ठीक है? You have to give expressions. एक्सप्रेशन आपने देने हैं. ठीक है? एंड समटाइम्स वॉट हैपन, द न्यू लिस्ट ऑफ वर्ड्स कम. सो वॉट यू हैव टू डू, वैन रीड द न्यू वर्ड्स एटलीस्ट 3 times. ठीक है? कोई भी वर्ड्स आ रहे हैं तो उनको 3 times पढ़ें, स्पेल देम एंड देन रीड देम. ठीक है? ओके, नाउ लेट्स कम टूवर्ड्स द रीडिंग ऑफ द स्टोरी. फाइन. सी द टाइटल, द टाइटल अट्रैक्ट्स यू अलॉट. वाइज आउल्स स्टोरी. दिस इज द आउल्स. ही इज रीड, ही इज ऑल्सो रीडिंग. ओ वाओ. ओके, नाउ सी. See, this is the picture of an owl and the material is over here. Fine. When you see this, wise owl lived in the hollow oak tree in the middle of the wood. Wise owl lived in the hollow oak tree in the middle of the wood. ठीक है? यानी एक wise owl होता था जो कि hollow, hollow is ये जो सुराख होता है ना, this is what we say hollow. ठीक है? Whole oak tree, oak is the name of a tree, उसमें रहता था in the middle of the wood. Wood means forest. एक फॉरेस्ट में रहा करता था. एनीवन कुड सी. अब देखिए यहाँ पर फुल स्टॉप आया ना, सो वी हैव टू गिव अ पॉज ऑफ 3 seconds. ठीक है? एनीवन कुड सी इट वाज वाइज आउल्स हाउस. कॉमा आया, वी हैव टू गिव अ पॉज. फॉर अ लिटिल सिल्वर बेल विद एन ईगल ऑन इट. नाउ कॉमा इज देयर, यू हैव टू गिव अ पॉज ऑफ 1 second. क्या बोल रहे हैं इसमें कि एनी वन कुड सी इट वॉज वाइज आउल्स हाउस. सबको पता चलता था कि वो उसका घर है. ठीक है? फॉर अ लिटिल सिल्वर बेल विद एन ईगल ऑन इट. और उधर एक ईगल भी रहा करती थी. एंड मीन्स लाइक अ शेल राउंड इट्स एजेस हंग बिसाइड द फ्रंट डोर. ठीक है ना? उसके फ्रंट डोर पर एक सिल्वर कलर का, दिस इज यू कैन सी सिल्वर एजेस, यहाँ पे कॉर्नर ये है, यहाँ पर हुआ करता था. एंड द ईगल यूज टू लिव देयर. ठीक है? There were windows high up in the tree, hidden in the rough bark, and a wisp of blue smoke came out of the chimney among the leaves when owl was at home. जब वो अपने घर में होता था, वहाँ से स्मोक निकला करता था जो कि उसके
नेस्ट में, उसके नेस्ट तो नहीं, उसका जो ओक ट्री में जहाँ पे वो रहता था वहाँ पर वो आया करता था. समटाइम्स बिट्स ऑफ द ट्री फेल इन टू द सूप व्हेन आउल वॉज कुकिंग. जब आउल अपना खाना पका रहा होता तो क्या होता था, बिट्स ऑफ द ट्री जो उसके थोड़े थोड़े टुकड़े होते थे दरख्त की लकड़ी के, वो उसके खाने में गिर जाया करते थे, उसके सूप में जो वो बनाता था. बट ही वॉज टू वाइज अ बर्ड टू माइंड. लेकिन वो बहुत वाइज था तो वो माइंड नहीं करता था इस बात का. द हाउस वॉज वेरी ओल्ड एंड वेरी अनटाइडी. डस्ट एंड डर्ट ऑफ एजेस फिल्ड द रूम्स एंड कॉबवेब्स हंग इन फेस्टूंस फ्रॉम द सीलिंग. There were little attics and storerooms all over the tree. Attics कहते हैं जो छोटा कमरा होता है ना जिसमें पुराना सामान रखते हैं, that is an attic, ठीक है. Filled with lumber and old wood and spiders. Wise Owl never went into these rooms for he kept to his kitchen, his bedroom and his study. ठीक है, इसमें क्या बताया जा रहा है कि वहाँ पर जो है ना छत जो थी वहाँ की बहुत ख़राब हो गई थी और वहाँ पर स्पाइडर ने अपने जाले भी बनाए हुए थे, लेकिन वो जो वाइस आउल था ही नेवर यूज़ टू माइंड. ठीक है, वो इन सब बातों का बुरा नहीं मानता था एंड ही यूज़ टू जस्ट स्पेंड हिज टाइम इन स्टडीज़. ठीक है ना, इन रीडिंग द बुक. ही ऑलवेज वॉन्टेड टू रीड द बुक. सो क्या होता है, वैन यू आर स्टडी, वैन यू आर एनग्रोस्ड इन एनी वर्क, वैन यू आर बिजी विद एनी वर्क, देन यू डोंट माइंड, यू डोंट सी वॉट द पीपल आर डूइंग. सेम एज इट हैपन्स विद द आउल. ओके क्लास, क्लास थ्री, टूडे यू पीपल मस्ट हैव सीन हाउ आई रेड वैन द फुल स्टॉप केम, आई स्टॉप वैन कॉमा केम, आई वॉज जस्ट यू नो आई स्टॉप फॉर अ सेकेंड. ठीक है, नाउ इन द नेक्स्ट कमिंग पेजेस वैन वी गो फॉर द रीडिंग इन द नेक्स्ट कमिंग क्लासेस डायलॉग्स भी आएंगे इसमें, देन आई विल टेल यू हाउ यू हैव टू रीड द डायलॉग्स. फाइन, तो ये स्टोरी हमें पता चल गई आउल की थी. नाउ इन द नेक्स्ट क्लास वी विल सी वॉट हैपन टू दिस आउल एंड आई वुड सजेस्ट यू टू टेक आउट एनी ऑफ द स्टोरी एंड रीड इट एट होम एंड वी विल डिस्कस द मॉरल ऑफ दैट स्टोरी इन द नेक्स्ट कमिंग क्लास. ओके, थैंक यू क्लास, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, अल्लाह हाफिज़.